हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल टेक्निकल संगवारी में। इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हम क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे। क्रोम ब्राउज़र में हम यहाँ गूगल में सर्च करेंगे क्रिएटर स्टूडियो। सर्च करने के बाद इसके ऑफिशियल वेबसाइट में चले जाएंगे। पहले आपको इस वेबसाइट में लॉगिन होना पड़ेगा। मैं पहले से लॉगिन हो चुका हूँ इसलिए नहीं करूँगा। आपको इसके बाद यहाँ क्रिएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्रिएट वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ साउंड इफ़ेक्ट्स इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद आपको यहाँ बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट्स मिल जाएंगे जिन्हें आप अपने YouTube वीडियोस में उपयोग कर सकते हैं, जिससे कि आपके वीडियोस में कॉपीराइट नहीं आएगा। यहाँ से आप अपने साउंड इफ़ेक्ट्स को सर्च कर सकते हैं और यहाँ इससे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ आप अपने मनपसंद के कोई इफ़ेक्ट्स डाउनलोड कर अपने वीडियोस में उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद।